इसको याद करने का तरीका कैसे करेंगे, ठीक है। तो मैं आपको एक मेमोरी ट्रिक दे रही हूँ, ट्राई माई एप्पल, एप्पल हम सभी ने खाया ना, एप्पल पाई, ठीक है। ट्राई माई एप्पल पाई। तो जब हमारी वॉल्व क्लोज होती हैं, बंद होती हैं, तो जो आवाज़ आती है उसको हम क्या बोलते हैं, लब साउंड बोलते हैं, या फिर हम उसको S1 साउंड बोलेंगे। अब मैंने ट्राई माई क्यों बोला है, क्योंकि हमारा राइट एट्रियम, राइट एवी वॉल्व को क्या बोलते हैं, ट्राइकस्पिड बोलते हैं। समझ में आ गया होगा, इसको क्या बोलते हैं, ट्राइकस्पिड बोलते हैं, और लेफ्ट वाले को हम क्या बोलते हैं, बाइकस्पिड बोलते हैं। तो T फॉर ट्राई, ठीक है, एंड M फॉर T फॉर ट्राई, ट्राई मीन्स ट्राइकस्पिड, ठीक है, एंड M स्टैंड फॉर मिट्रल, ठीक है। मिट्रल होता है ना हमारी मिट्रल्स, इधर लेफ्ट एवी वॉल्व हमारी क्या होती है, मिट्रल होती है। So whenever there is a closing of the tricuspid and mitral valve, it generate our S1 sound। बहुत इजी से समझ में आ गया।